In the name of Allah, who is the most kind and the most merciful. Assalamu alaikum, grade prep. How are you? Hope you all will be fine. Okay, grade prep, this is your English time. Okay, and what we do today? Today we are going to learn about two sounds. The first one is ch and the second one is sh. Okay. और ये वर्क हम कर चुके हैं बहुत अच्छी तरह से, और आज हम क्या कर रहे हैं, रिवीजन। इसलिए आज जो है ना वो आपने बताना है सारी वर्ड्स की रीडिंग, ठीक है। ओके ग्रेड प्रेप, दिस इज ख एंड ह मेक द साउंड ऑफ च। दिस साउंड इज च। अब हम इसे ख एंड ह रीड नहीं करेंगे, दिस इज वन साउंड, दिस इज च, दिस इज च। ओके अब हम देखेंगे च से हमने कौन कौन से पिक्चर्स नेम किए हुए हैं, ठीक है भाई। स्टार्ट करते हैं। ओके व्हाट इज दिस? दिस इज चेयर, दिस इज चेयर। ओके अब हम देखते हैं चेयर में कौन सी साउंड आ रही है। च एयर चेयर, च एयर चेयर, विच साउंड? च। Okay ji, let's see what is this. This is bench, this is bench. Okay, and what is the sound of bench? B e n bench, bench. Okay. Okay ji, what is this? This is chips. आपके फेवरेट है ना, लेकिन जो चिप्स मम्मा बनाती है ना हमारे लिए खुद घर में, वो हेल्दी होते हैं। जो हम शॉप से लेते हैं ना वो चिप्स हेल्दी नहीं होते, ठीक है ना ग्रेड प्रेप, आपको पता है ना। चलिए हम साउंड करते हैं च ई फ स, चिप्स। व्हाट बिकम? चिप्स। ओके जी, व्हाट इज दिस? दिस इज चिन, दिस इज चिन। ओके नाउ साउंड च ई न चिन, च ई न चिन। ओके लेट्स सी, दिस इज चॉप। जब हम कुछ कटिंग करते हैं ना तो उसे हम क्या कहते हैं? चॉप, दिस इज चॉप। ओके एंड व्हाट इज द साउंड ऑफ चॉप? च अ फ, चॉप। नाउ टेल मी ग्रेड प्रेप, जो इन वर्ड्स की हमने रीडिंग की है इनमें कौन सी साउंड यूज़ हो रही है? विच साउंड इज दिस? च, दिस इज च। ये सारे च के फ्रेंड हैं। ओके जी, नाउ वी विल रीड द नेक्स्ट साउंड। स एंड ह मेक द साउंड ऑफ श, दिस इज श। ओके ग्रेड प्रेप, दिस इज श। ओके चलें जी हम रीडिंग स्टार्ट करते हैं। What is this grade prep? This is brush, this is brush। अब मुझे बताएं कि 2 टाइम ब्रश कौन कौन करता है, मॉर्निंग में एंड नाइट में? यस सब करते हैं, और हमारे लिए ये हेल्दी होता है ना। ओके अब हम देखते हैं ब्रश की साउंड। ब र आ श, ब्रश, दिस इज ब्रश। एंड विच साउंड इज दिस? sh। Great prep, what is this? This is sheep। Okay now read sh e p, sheep। Okay great prep, now tell me which sound? e sound। Okay और इससे पहले हमने ये साउंड्स की थी ना, वेरी गुड, आपको तो याद है। sh e p, sheep। And the next one is, wow, what is this? Shark, this is shark। Okay जी, let's see। sh a r k, shark, this is shark। Now see the next picture. What is this? This is beautiful ship, this is ship। Okay, sh e p, ship। What is this grade prep? This is shoes, this is shoes। Okay, which sound is this? Sh, oo, s, shoes, sh
ooze, shoes. Okay. This is sh. Okay, now tell me इन सब वर्ड्स में कौन सी साउंड यूज हुई है? श. This is श. श shoes, sh ship, sh shark, sh sheep. ग्रेट प्रेप आफ्टर रीडिंग अब आपने क्या करना है? जब हमने फर्स्ट टाइम ये वर्क किया था, ये साउंड की थी च एंड शो, तो आपको पता है ना टीचर ने नोटबुक प्रैक्टिस भी करवाई थी आपसे, है ना? लाइक दिस आपने यहाँ क्या राइट किए थे? पिक्चर्स नेम राइट किए थे। और ये कौन सी पिक्चर्स हैं? च एंड शो वाली, जिसमें ये साउंड यूज़ हो रही है, चेन, शिप, 3 चिप्स। अब आपने क्या करना है? मम्मा से अगेन नोटबुक प्रिपेयर करवानी है और पिक्चर्स बनवानी है, और आप खुद क्या राइट करेंगे? पिक्चर्स नेम। और पिक्चर्स नेम आप पहले कैसे राइट करेंगे? आप लर्न करेंगे इनकी स्पेलिंग्स, और इनकी साउंड्स को लर्न करने के आफ्टर आप राइट करेंगे ना। डियर पेरेंट्स, आज हमने च एंड श साउंड रिवाइज की है, और आपने क्या करना है? इनकी रीडिंग सुननी है और पिक्चर्स नेम जो है वो लर्न करवाने हैं आपने इनकी साउंड्स के साथ, क्योंकि ये हमारे बाय पिक्चर्स नेम भी आते हैं और डिक्टेशन वर्ड्स भी हैं, ठीक है? तो इसलिए ये साउंड्स बच्चे को लर्न भी करवानी है। ओके जी, ग्रेड प्रेप अच्छे लर्न करने हैं, नोटबुक प्रैक्टिस लाजमी करनी है आपने। ओके जी, अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।